Good evening. This is Jatinder Singh Narula at Thane, where our JCB 30 plus mini excavator is working in one of the housing society. We have Mr. अभिजीत दालवी जो इस हाउसिंग सोसाइटी के मेंबर हैं, और मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा एक बार ही आइए सर। अभिजीत जी, आप ये बताइए, ये जो मिनी एक्सकेवेटर है इसे यहाँ पर क्या काम लिया जा रहा है? यहाँ पे गटर का काम चालू है सोसाइटी में। हाँ। और ये जेसीबी की तरफ से बहुत अच्छा काम चल रहा है सोसाइटी में। ठीक है, गटर का जैसे आप थोड़ा उधर मेरे को जरा इशारा करके बताइए क्या काम वहाँ पर हो रहा है। यहाँ का जो दीवार है ये आप देख रहे हो, जो पानी के अंदर का जो यही साइड का जो दीवार है, ये दीवार टोटली पूरा डैमेज हो गया था बारिश के कारण। ठीक है। तो ये जेसीबी ने यहाँ का पूरा स्लैब वगैरह जितना भी था सब बकेट में से मार मार के पूरा सब तोड़ दिया है। ठीक है। अंदर का जितना भी कचरा सब कचरा निकाल दिया हुआ है। ठीक है। तो पहले क्या ये जो साइड का दीवार टूट गया था, हाँ, और बीच में जो गार्बेज के कारण ड्रेन भी ब्लॉक हो गया था। और ऊपर का जो अपना स्लैब था, उस स्लैब भी पूरा जेसीबी की वजह से इससे जो ऊपर कवरिंग स्लैब था वो भी टूट गया था। तो क्या उसके कारण क्या ये जो ओवरफ्लो होने के कारण कितना फुट पानी यहाँ पर आ गया था कॉलोनी में? सोसाइटी में लगभग ग्राउंड फ्लोर वालों के घर पे 4 फुट पानी था। 4 फुट पानी था। ठीक है। और ये जो मिनी एक्सकेवेटर जो सामने दिख रहा है, ये कब से यहाँ पर आया है? ये लगभग 3 हफ्ते से काम चालू है यहाँ पे। 3 हफ्ते से काम चालू है। क्या क्या काम किया है जब से मशीन आई है? मशीन आई है तब से पूरा स्लैब तोड़ दिया है। साइड का जो दीवार है वो तोड़ा हुआ है, अंदर का पूरा गैबरेज निकाल दिया हुआ है। ठीक है। अभी आप देख सकते हो यहाँ पे पूरा गैबरेज जमा हुआ है। तो इन्होंने क्या किया, पहले जो पुराना स्ट्रक्चर को पूरी तरह तोड़ दिया। हाँ। अंदर जो गार्बेज ब्लॉक था, हाँ, उसको निकाला। हाँ। और ये यहाँ पर मलबा इकट्ठा हुआ है। हाँ। तो अभी ये पूरा जैसे अभी ये टेम्परेरी ड्रेन राइट पे बना हुआ है। हाँ। ये पूरा काम बाई जेसीबी हो जाएगा, कंप्लीट क्लीन करके। हाँ। उसके बाद फिर ये नई दीवार बनेगी। हाँ। जो ऑलरेडी बन रही है और बाद में ऊपर से भी कवर कर देंगे। तो ये जैसे आप देख रहे हैं कि मिनी एक्सकेवेटर ट्रैक में चलता है। क्या इधर पहिए वाली मशीन से काम हो सकता था जो नॉर्मल आप जेसीबी? नहीं हो सकता था। नहीं हो सकता था। तो इसी मिनी एक्सकेवेटर के कारण ही ये काम संभव हुआ है। हाँ। और अभी कितने दिन में ये काम कंप्लीट करना है? ये लगभग अभी एक 10-15 दिन में हमको कंप्लीट करवाना है। सामने देखना। हाँ, 10 से 15 दिन में हमको कंप्लीट करवाना है काम। ठीक है। तो आपका जैसे जो बाकी हाउसिंग सोसाइटीज़ वाले हैं मुंबई शहर में, थाने में या मुंबई के निकट और भी मुंबई के अंदर भी, उनके लिए आपके लिए क्या सुझाव है कि जैसे ये ड्रेन अभी बारिश का मौसम कब आता है मुंबई में? लगभग 15 जून ऑनवर्ड्स बारिशें आनी स्टार्ट हो जाती है। तो क्या बारिशों से पहले ड्रेन क्लीन करना बड़ा ज़रूरी है कि नहीं? नहीं, ज़रूरी है ही। ज़रूरी है। ब्लॉक ड्रेन को अगर क्लीन नहीं करेंगे तो क्या होता है, ओवरफ्लो हो जाता है। तो आपका क्या सजेशन है जो बाकी लोगों के लिए, हाउसिंग सोसाइटी के जो मेंबर्स हैं, कि अपना जो ड्रेन है उसको क्लीन कराएं पूरा? मेरा सजेशन एक ही है कि ये जो बारिश के टाइम पे जब ये ड्रेनेज अपने निकालते हैं तो यही इसी मशीन का यूज़ होना चाहिए। राइट। ठीक है, थैंक यू वेरी मच। अभी मैं जो अमित मांजरेकर जी से रिक्वेस्ट करूँगा मशीन ऑन करें, क्योंकि मैंने मशीन ऑफ, हमने इसलिए बोला था मशीन ऑफ करने के लिए ताकि आवाज़ नहीं सुनाई देती नहीं तो। हालांकि मशीन का लो वॉल्यूम है हाउसिंग कॉलोनी में। एक और अभिजीत, एक और चीज़ बताइए, जैसे आप मशीन की देख रहे हैं नॉइस, मशीन की नॉइस ज़्यादा नहीं है, तो इस मशीन जब काम करती है तो किसी से हाउसिंग कॉलोनी में किसी को डिस्टर्बेंस तो नहीं होता? कुछ नहीं, किसी को किसी दिक्कत नहीं होती। आवाज़ नहीं आती मशीन की ज़्यादा, साइलेंट ऑपरेशन। ठीक है। अभी जैसा कि आपने देख रहे हैं, ये अमित जी ने अभी पहले ये स्कूप आउट करके ये मलबा निकाला है। अभी क्योंकि शाम हो गई है और दिन का काम ख़त्म हो गया है, तो मैं नहीं चाहता ये मलबा अभी फैले और रात को मच्छर आए। तो अभी जस्ट आपको दिखाने के लिए आप एक बार ज़रा हिला डुला के दिखाइए बाएं दाएं करके। आप देखिए, इसका एडवांटेज है, ट्रैक्ड एक्सकेवेटर है। ये हाउसिंग कॉलोनी आप देखिए पूरा नैरो जो लेन से भी मशीन चलकर आराम से जहाँ काम की जगह पर मशीन आ गई है। और ये सारा जो क्या आप कहते हैं, जो पुराना मलबा निकालना, ड्रेन से पुराना कचरा निकालना एकदम फ्रेश करके और नए सिरे से यहाँ पर काम होएगा। इसके साथ ही मैं यहाँ की रिपोर्ट समाप्त करता हूँ। और सर आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। काफ़ी